आज हमारे स्टॉल पर बहुत नुकसान हो गया। तो आज है चौथा दिन और सबसे पहले मैं अपने मोमोज के बर्तन धो के चमका रहा था। फिर मैंने मोमोज स्टीम करने के लिए डाल दिए, पर आज ठंड ज्यादा हो रही थी इसीलिए कोई आ ही नहीं रहा था। एक कस्टमर आया तो था लेकिन वो प्राइस पूछ के चला गया। मैं इंतजार करता हुआ अपने पड़ोसी के गोलगप्पे खा रहा था। फिर एक सब्सक्राइबर आया जिसने हमारी कमाई करवाई। उसके बाद कोई आ नहीं रहा था इसीलिए मैं एक मोमो लेके अपनी पड़ोसी की कढ़ाई में उसे फ्राई करके खाने लग गया। फिर हमारे स्टॉल पे भी लोग आने लग गए जिन्हें मैं मोमोज पैक करके दे रहा था। और स्टॉल हटाते वक्त और लोग आ गए लेकिन आज सारे मोमोज बिके नहीं, इसीलिए 720 रुपए की कमाई में प्रॉफिट बस 30 रुपए का हुआ।